हेलो गाइस, आप देख सकते हैं जीआई यूनियन में ये वाशल पुराने निकाल कर ये नई लगानी होती है, नहीं तो ये लीक करते हैं। ये हमने नई वाशल लगा दी है, ये आप देख सकते हैं। पॉइंट को सीधा रखना है बिल्कुल बराबर, नहीं तो ये लीक करेगा। बराबर एडजस्ट करके इसको हाथ से टाइट कर देना, उसके बाद रैंच लगाना है। ऐसे ही अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल। हेलो गाइस, आप देख सकते हैं जीआई यूनियन में ये वाशल पुराने निकाल कर ये नई लगानी होती है, नहीं तो ये लीक करते हैं। ये हमने नई वाशल लगा दी है।